मैडम जी रुको, मैडम जी आप सो ही नहीं सकते। अरे आप ये साइड जानी जानी रुक जाइए मैडम जी। मैम सामने रुक जाइए सोलो पिक्चर के लिए। जानी जानी मैम मैम ये मैम 1 मिनट रुको ना। 3.5 साल के बाद अपन बाहर तरफ से मत छोड़िए। मैं तुम्हें कितनी बार मना कर चुका हूँ, कितनी बार मना किया, कितनी बार मना किया।